हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू बॉक्सी फिल्टर। आज हम बनाएंगे खांडवी, जो ब्रेकफास्ट, डिनर और लंच सभी में हम ले सकते हैं। तो बी रेडी विथ मी टू मेक टेस्टी खांडवी। खांडवी बनाने के लिए हमें इंग्रेडिएंट्स में चाहिए तिल, हल्दी, जीरा, नमक, राई, फ्लेवर के लिए ग्रीन चिली, गार्लिक और जिंजर, देन 1 बाउल बेसन फ्लोर एंड 3 ग्लासेस ऑफ बटर मिल्क। सबसे पहले एक वेसल्स में 1 बाउल बेसन फ्लोर डालेंगे। उसके बाद उसमें 3 ग्लासेस बटर मिल्क डालेंगे। उसके बाद ग्रीन चिली, जिंजर और गार्लिक की पेस्ट बेटर में डालेंगे। और उससे अच्छे से हिला देंगे, मिक्स कर देंगे। इसके बाद उसमें हल्दी और नमक डाल के बेटर को अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। ये आपका बेटर हो गया रेडी। इस बैटर को स्टोव पे रखेंगे धीमी आंच पे, और जब तक ये लाइक श्रीखंड जैसा थिक ना हो जाए तब तक हम उसे कंटिन्यू हिलाते रहेंगे। जब तक बैटर रेडी हो हम एक थाली के पीछे ऑयल लगा के उसको स्प्रेड कर देंगे। जब तक ये बैटर नीचे ना गिरे तब तक इसको हिलाते रहना है। ये हो गया आपका बैटर रेडी। अब हम उसको थाली के ऊपर स्प्रेड कर देंगे। इस तरह हम थाली के ऊपर उसको स्प्रेड कर देंगे। जब तक ये स्प्रेड किया गया हुआ बैटर ठंडा ना हो जाए, पूरी तरह ठंडा ना हो जाए, तब तक इसको साइड में रखना है। अब ये पूरी तरह से ठंडा हो गया है। अब हम इसको काट देंगे, बीच में से ऐसे लाइन करेंगे और फिर उसका रोल कर देंगे। अब इस तरह से रोल कर देंगे। इस तरह से रोल करके हम इसको साइड में रख देंगे। ऑयल गरम हो जाए उसके बाद हम ऑयल में राई डालेंगे, जीरा डालेंगे। एज दी क्रैकल हम उसके अंदर ग्रीन चिली डाल देंगे और तिल डाल देंगे। फिर हींग डालेंगे। ग्रीन चिली डालेंगे। राई, जीरा और ग्रीन चिली और तिल का तड़का हम इसके ऊपर पौर कर देंगे, खांडवी के ऊपर पौर कर देंगे। ये हो गई आपकी खांडवी रेडी। तड़का पौर करने के बाद हम डेकोरेशन के लिए उसके ऊपर रेड चिली का पाउडर वो डाल देंगे। आप उसके ऊपर कोरिएंडर भी डाल सकते हो। ये हो गई आपकी टेस्टी एंड स्पाइसी खांडवी रेडी। तो घर पे बनाइए, सबको खिलाइए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो यूट्यूब पे लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। बाय बाय।